ज़्यादातर जो पढ़े लिखे लोग हैं वो जॉब्स के पीछे ना पड़े जी अपना कारोबार स्टार्ट करें। जी अगर वो अपना कारोबार स्टार्ट कर लेते हैं जी तो उनकी नस्लों तक को फ़ायदा हो जाएगा। करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि 90% रिज़्क जो है वो तजारत में है, बिजनेस में है, और जी। 10% जो है ना वो दीगर कामों में है। ठीक और हमारा आलमिया ये है कि हम लोग जो हैं वो पढ़े लिखे लोग ख़ास तौर पर 90% लोग जो है ना वो नौकरियों के पीछे पड़े होते हैं, जी। और 10% जो है ना वो हमारे पास होते हैं जिधर तिजारत बिजनेस के करते अंदर, हैं। जी। बिजनेस के अंदर, तिजारत के अंदर। ठीक ठीक और ये देखें कि कैसा कंट्रास्ट है कि जिधर 90% रिज़्क है उधर 10% लोग हैं, जी और जिधर 10% रिज़्क है उधर 90% लोग हैं। 90%। यही हमारी नाकामी है। ठीक इस बात को अगर हम समझ लें तो इंशाल्लाह हम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है भाईजान? शराज अली। अच्छा भाईजान, सबसे पहले हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि आप इस फील्ड में आए कैसे? फील्ड में सर आना कैसे है, लॉकडाउन था, मैं प्राइवेट टीचर हूँ, ठीक है। तो लॉकडाउन था, काम कोई नहीं था, वक्त नहीं था गुजरता, तो मैंने सोचा कि क्यों ना कोई कारोबार शुरू किया जाए, तो मैंने फिर मुर्गी फार्मिंग जो है वो शुरू कर दी। अभी तक आपने इस कारोबार को कैसा पाया है? कारोबार सर बहुत अच्छा है, बहुत स्कोप है इसका। अच्छा। तो मैं तो सब लोगों को यही मशवरा दूंगा कि अगर कोई बेरोज़गार है तो ये ऐसा काम है कि हम थोड़े से पैसे लगा कर इसका आगाज़ कर सकते हैं, और आहिस्ता आहिस्ता इसको जो है वो जहाँ तक चाहे लेके जा सकते हैं। आपके पास जगह कितनी थी? जगह जब मैंने स्टार्ट किया था तो जगह मेरे पास कोई भी नहीं थी। अच्छा। वो मैंने चारा डालने के लिए वो बनाई होती है, वो क्या कहते हैं उसको, खुरली कहते हैं हम तो अपनी ज़ुबान में। ठीक है। तो उसके नीचे जो है वो जगह थी थोड़ी सी, उसके अंदर मैंने 50 चूज़े डाले थे पहले। अच्छा। उस 50 से फिर मैंने इंक्यूबेटर ख़रीदा, उसके है। बाद एग्स वगैरह खरीदे, एस्ट्रोलोप के, RIR के, प्लेमाउथ के, ठीक है। और दूसरे जो हैं वो फैंसी मुर्गियाँ जो हैं। अच्छा, आप कह रहे हैं इनक्यूबेटर मैंने ख़रीदा है? जी। ठीक है। वो कहाँ से ख़रीदा और कितने का ख़रीदा? वो मैंने ख़रीदा था संबड़ियाल से, अच्छा। राना खलील साहब से, अच्छा। और उन्होंने मुझे दिया था एक 8,000 रुपये में दिया था। कितने अंडों वाला था वो? 100 अंडों वाला था। अच्छा। हाँ जी, आजकल वैसे मार्केट में वो 3500 से 4,000 में मिल जाता है, ठीक है। लेकिन मैं जो कि न्यू था मुझे पता नहीं था उस वक्त, इन्हीं से मेरा रब्ता हुआ, ठीक है। और इनसे मैंने 8,000 में ख़रीदा था। अच्छा, आप कितने उनसे जो है ना वो बच्चे निकाल चुके हैं इनक्यूबेटर से? वो मैंने 2 दफ़ा इस्तेमाल किया था। अच्छा। तो पहली दफ़ा मेरे तकरीबन 70 अंडे मैंने उसमें रखे थे, उसमें से तकरीबन 55 चूज़े निकले थे। अच्छा अच्छा। तो दूसरी दफ़ा फिर मैंने 100 अंडा रखा था, लेकिन वो बदकिस्मती से मुझे किसी ने ख़राब अंडे दे दिए थे, अच्छा अच्छा। तो वो सारे के सारे ज़ाया हो गए थे। ठीक है। बाद में फिर मैंने नहीं रखे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा, इसके बाद आपने कितनी ब्रीड डाली इसके अंदर? उसके बाद मैंने फिर सोचा कि चलें साथ जो है वो वक्त तो देना ही होता है, तो थोड़ा सा इसको बढ़ाते हैं। फिर मैंने 1000 चूज़ा ख़रीदा था गोल्डन मिश्री। अच्छा। और वो भी माशाल्लाह तैयार है, 3 माह से ऊपर हो गया उसकी एज। ठीक है। तो ये कहाँ से ख़रीदा था आपने? ये मैंने अपने दोस्त अपना स्कूल टीचर से ख़रीदा था। अच्छा अच्छा। कितनी देर का ख़रीदा था ये? मैंने 1 महीने का ख़रीदा था। आप कितनी देर हो गई आपके पास? अब मेरे पास इसको तकरीबन 3 माह से ऊपर हो गया ये, यानी मेरे पास जो है ना वो 2.5 महीने हो गए तकरीबन इसको आए हुए। आपका पहला तजर्बा था? जी। ठीक है। पहले तजर्बे के अंदर आपको बीमारी का भी सामना रहा होगा? जी बिल्कुल। कौन कौन सी बीमारी ज़्यादा आई थी? इसमें वो जो NDIB की बीमारी जो है ना वो ज़्यादा आई है। अच्छा, उसका और क्या उसके इलाज बाद किया था? वो वैक्सीन की थी। अच्छा। और उसके साथ इनको शरबत वगैरह खांसी वाला पिलाते रहे हैं। कौन सा? पैनाडाल था, और इस तरह का कोई 1-2 और था। अच्छा। नाम तो मुझे याद नहीं है, लेकिन पैनाडाल उनसे कहते थे डॉक्टर से। या इसके लिए जो सबसे बेहतरीन शरबत है ना वो मेरे पास था वेंटोलिन। अच्छा अच्छा। जी। ये कितनी देर बाद देते थे आप? वो तकरीबन 3 दिन चलाना पड़ता है हर पानी के साथ। अच्छा अच्छा। जी। ठीक है। तो 3 दिन में मसला जो है वो काफ़ी ज़्यादा कवर हो जाता है। यार, हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि ये टीचर हज़रात ही इस तरफ क्यों आ रहे हैं? उसकी वजह ये है कि टीचर हज़रात जो है ना उन प्राइवेट टीचर जो होते हैं ख़ास तौर पर उनकी पे जो है वो स्कूल्स के अंदर कम होती है, तो गुजारा नहीं होता उस पे से, और जितनी उनकी पे होती है उसके साथ वो अपना कोई भी बिज़नेस जो है वो भी स्टार्ट नहीं कर सकते बड़े लेवल पर। तो इसलिए उनके लिए जो है ना ये बहुत अच्छा चांस भी मैं कहता हूँ कि होता है कि वो इसमें जो है ना वो थोड़े से पैसों से अपना काम स्टार्ट करें, और अगर पार्ट टाइम जो है उसको लेकर चलना चाहते हैं तो ये तो बहुत बेस्ट है। सर, हमारे नाज़रीन को बताइएगा, क्या इस फील्ड में हम हज़ारों लगाकर लाखों कमा सकते हैं? बिल्कुल कमा सकते हैं। थोड़ी सी टिप भी दे दें किस तरह? उसमें ये है कि अगर आप लोग जो है ना वो आजकल पाकिस्तान के अंदर एस्ट्रोलोप का काम जो है ना वो बहुत ज़्यादा चल रहा है। जी। अगर कोई बंदा जो है वो एस्ट्रोलोप का काम शुरू करता है जी। तो
उसमें ये है कि एक महीना अगर बंदा जो है वो एक चूजे को पालता है ना, तो उसमें जी। कम से कम जो है ना वो एक चूजा जो है वो 350 रुपया बंदे को जो है वो देता है। जी। और खर्चा जो आता है उसमें एक चूजे के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा 30 से 35 रुपये आता है। 30 से 35 30 से रुपये 35 रुपये खर्चा होता है ठीक हो चूजे गया। का। सर आप माशाल्लाह जो है वो सिविल इंजीनियर भी थे, जी ठीक है, उसके बाद आपने जो है वो दरस निज़ामी का कोर्स भी किया जी। है, MA इस्लामियात भी हैं। जी। तो हमारे नाज़रीन के लिए कोई जो है वो पैगाम देना चाहें, जो आज हमारी यंग जनरेशन है उसके लिए कोई पैगाम तो बिला तखीर प्लीज़। पैगाम जो है वो मैं यही देना चाहता हूँ कि लोगों को कि वो ज़्यादातर जो पढ़े लिखे लोग हैं वो जॉब्स के पीछे ना पड़ें, जी अपना कारोबार स्टार्ट करें। जी अगर वो अपना कारोबार स्टार्ट कर लेते हैं जी तो उनकी नस्लों तक को फ़ायदा हो जाएगा। लेकिन अगर वो कोई भी काम हो सकता है। कोई भी काम हो सकता है, ठीक सिर्फ फार्मिंग नहीं, कोई भी कारोबार कर लें, कोई भी काम कर, जी जी कोई काम कर लें, यानी कि अपना काम स्टार्ट कर। अपना काम स्टार्ट करें। ठीक अगर वो अपना, वैसे भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि 90% रिज़्क़ जो है वो तजारत में है, बिजनेस में है, और जी। 10% जो है ना वो दीगर कामों में है। ठीक और हमारा अलमिया ये है कि हम लोग जो हैं वो पढ़े लिखे लोग, ख़ासतौर पर 90% लोग जो है ना वो नौकरियों के पीछे पड़े होते हैं, जी। और 10% जो है ना वो हमारे पास होते हैं जिधर तिजारत business के करते हैं, अंदर, जी। बिजनेस के अंदर, तिजारत के अंदर। ठीक ठीक और ये देखें कि कैसा कंट्रास्ट है कि जिधर 90% रिज़्क़ है उधर 10% लोग हैं, जी और जिधर 10% रिज़्क़ है उधर 90% लोग हैं। 90%। यही हमारी नाकामी है। ठीक इस बात को अगर हम समझ लें तो इंशाल्लाह हम कामयाब हैं। बिल्कुल ठीक है। ले भाई जान, अल्लाह आपके काम में और उम्र में बरकत दे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम।